व्हाट्सअप गाइस, आप सभी लोग कब से हमारी एक न्यू वीडियो के अंदर थे। तो गाइस आज बाइक राइड करेंगे, चलो फिर चलते हैं। तो गाइस आ चुके हैं छोटा बाइक ते हुण मोटरसाइकिल आप चल देखो मित्र, रेस ते अपना हाथ नहीं है गाइस। ऑटोमेटिक गाड़ी मैडम, ऑटोमेटिक असला। चलते भाई अभी। तो कल सब बहुत रुपये हमारा मिलते रहेंगे। ओ भाई भाई गाइस ये क्या हो गया गाइस, ये क्या हो गया यार। अब क्या करेंगे, मेरे को लगता है वायर ना निकल गया होगा गाइस। वायर भी और भी नहीं है गाइस यार। गाइस छोटा भाई देखो भाई, टायर जेड़ा टायर न्यू पवाया देखो गाइस। छोटी गड्डी आ टायर न्यू पवाया गाइस। देखो गाइस मूरा भी लुक दिखा दिया सोनू, एक गेल होंडा दी गाइस। देखते हैं कैमरा कैमरा स्टार्ट तो आप कर ही लवेंगे होंडा नू, कि होंडा छोटा अपना बाइक है। चाहे बैठे बहने बाइक के उत्ते मित्र, बाइक के उत्ते बह चुके हैं। चकते हैं स्टैंड, लत्त नू स्टैंड चक लिया गाइस। लाने गाइस चाबी। स्टार्ट हो चुका है गाइस। चट्टा गड्डी गाड़ी 150 बता रखी। मित्रों छोटा मित्रों इन्नी तेज आप बजाते नहीं, करके मित्रों आप हौली हौली जाते। आप एक और थोनू नवा ठिकाना इधर ही हमने कहता कि न्यू लोकेशन दिखाने। चलो अज की वीडियो थंबनेल टाइटल लिख के तुम समझ गए होंगे गाइस। न्यू टायर न्यू लोकेशन आज की वीडियो का थंबनेल तुमने देख ही लिया होगा गाइस। चलो चलते हैं न्यू लोकेशन पे गाइस। आ गाइस जाने थंबनेल तो देख लिया, पर न्यू लोकेशन भी दिखा ही देने। आ चुके हैं हम नवी लोकेशन ते आने मित्रों। तो नई लोकेशन पहली बार देखी होगी। देखो खाड़
जो बिचे हत्थी बुट्टे बिचे ने जीरी कणक कुछ भी आ हत्थी बुट्टे बिचे ने गाइस अज हो चुकी है निक्की फरवरी ते अज सवेरे सवेरे मैं आ गया हुण इतना टाइम हो रहा सवेर का 7:30 तो गाइस सोनू ना मिल गई तो मैं दिखा नहीं पाया तो गाइस क्योंकि बंदे थे गाइस उत्थे तां करके भाई ना मिल गई तो मैं तुहानू दिखा नहीं पाया यार मजाक कर रहा गाइस जानू ना नोटिफिकेशन दिखावा एवें कैਵੇਂ होਊ ਐ ਤਾਂ ਗਾਈਸ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਲਾਓ ਬਾਈਕ ਦਾ ਸਟੈਂਡ ਚਲੋ ਨੋਟੀਫਿकेशन ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਬੀ ਬਾਈਕ ਉਰੇ ਆਪਣੇ ਚੋਟਾ ਬਾਈਕ ਆਪਣੇ ਉਰੇ ਖਲੋਤੀ ਆ ਚੋਟਾ ਬਾਈਕ ਤਾਂ ਗਾਈਸ ਆਪਣੇ ਖਲਾਤੀ ਉਰੋਂ ਇਹ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਗਾਈਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਟੀਫਿकेशन ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗਾਈਸ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਇਆ ਇਹ ਨੋਟੀਫਿकेशन तो गाइस नोटिफिकेशन दूर दिखा दी गाइस देख लिया ਆਪਾਂ ਗੇੜੇ ਲੈਣੇ ਆ ਇੱਥੇ ਤੋਂ ਗੇੜਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो के अंदर लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज सब्सक्राइब गाइस।